हेलो फ्रेंड्स, हमारे इस यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करने के लिए अपनी स्क्रीन पे दिए गए इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे जाकर क्लिक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें जिससे आपको हमारे इस चैनल की सारी नोटिफिकेशन मिल सके। हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए इस वीडियो में कुछ और आसान से घरेलू नुस्खे लाए हैं जो आपके 1 साल तक के नन्हे शिशु को सर्दी और खांसी से निकारा दिलाने में सहायक होंगे, उसकी मदद करेंगे। यह आसान से घरेलू उपाय अगर आप अपनाएंगे तो आपको अपने बच्चे को दवाइयाँ देने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप उसको इस तकलीफ से दूर कर सकेंगे। क्योंकि सर्दी के मौसम में अमूमन बच्चे को जुकाम या खांसी होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है और इस तरह उसको तकलीफ होने पर माँ को भी बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। नन्हे शिशु का नाक जब बंद हो जाता है तो उसको सांस लेने में परेशानी आती है, वह दूध नहीं ले पाता, इसलिए वह बहुत ज़्यादा परेशान होता है। इसीलिए दोस्तों, हम आपके लिए आसान सी कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लाए हैं जिनको अपनाकर आप अपने बच्चे को इस तरह की दिक्कतों से निजात दिला सकते हैं, उसको स्वस्थ कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल के नए दर्शक हैं, आप हमारी वीडियोस पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर जाकर उस पर क्लिक करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे चैनल की आने वाली इस तरह की सारी वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। तो आइए जानते हैं किन उपायों को अपनाकर आप अपने नन्हे से शिशुओं को इस दिक्कत से, इन मुसीबतों से राहत दिला सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आप इस बात का ध्यान रखें कि 6 माह तक अपने बच्चे को माँ का दूध ज़रूर पिलाएं। 1 साल तक अगर आप उसको माँ का दूध पिलाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन 6 माह तक तो इसको पिलाना एक आवश्यक बात ही मानी जाती है, क्योंकि इससे बच्चे का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा, वह बीमारियों से लड़ने में उसको ताकत मिलेगी, वह जल्दी बीमार नहीं पड़ेगा। इसके साथ ही सर्दी खांसी से निपटने के लिए आप कुछ लहसुन की कलियां और थोड़ी सी अजवाइन को तवे पर सेक लें। इसको सेकने के बाद इसको साफ कपड़े में बांधकर इसकी एक टाइट पोटली बना लें। इस पोटली को अपने शिशु के सरहाने के पास रख दें। इसकी महक से ही शिशु के जो बंद नाक है और जो सांस लेने में उसको परेशानी हो रही है उससे उसको राहत मिलेगी। इन दोनों की खुशबू से बच्चे का नाक खुल जाएगा और वह आराम से सांस ले पाएगा। बस इस बात का ध्यान रखें कि शिशु इसको मुंह में ना डाले, उसकी पहुंच से इसको दूर रखें। सर्दी और जुकाम से राहत पाने के लिए 1 या 2 लहसुन की कलियों को बारीक बारीक काट लें। इस कलियों को सरसों के तेल में हल्का भूरा होने तक आप हल्का सा भून लें। जो तेल बचा है, इस तेल से आप अपने शिशु के सीने पे, उसके हाथों पे, पैरों पे मालिश करें। इससे उसको सर्दी और जुकाम दोनों में राहत मिलेगी। अगर उसकी छाती बंद है वह भी खुल जाएगी। इस तेल से मालिश करने के बाद आप अपने नन्हे शिशु को हाथों और पैरों को अच्छी तरह से जराब में ढक दें और उसको बिस्तर में लिटा दें, जिससे कि उसको बाहर की हवा ना लग सके। इसके साथ ही दोस्तों, जब आपका शिशु जुकाम से परेशान हो, उसका नाक बंद हो, उसको सांस लेने में दिक्कत आ रही हो, तो इस समय में आप अपने शिशु का सर हमेशा थोड़ा सा ऊंचा करके किसी तकिया सरहाने पर रखें या फिर उसको तिरछा करके, यानी उसको टेढ़ा सुलाएं। अगर आप बिल्कुल सीधा उसको सुलाएंगे तो उसका नाक खुलने में परेशानी होगी, उसको सांस लेने में दिक्कत आएगी। इसके अलावा एक और उपाय है, आप सूखी हल्दी ले लें, यानी जो साबुत हल्दी होती है उसको तवे पे आप सेक लें। इसके बाद इसमें कुछ बूंदे पानी की मिलाकर इसको किसी पत्थर या सिलबट्टे पर अच्छी तरह से घिस लें। इससे एक पेस्ट तैयार हो जाएगा। इस पेस्ट को आप अपने शिशु के हाथों, पैरों पे और सीने पे लगाएं। इससे भी आपके नन्हे शिशु की सर्दी और जुकाम में और खांसी में उसको राहत मिलेगी। उसको सर्दी जुकाम ठीक करने में यह पेस्ट बहुत ज़्यादा सहायता करेगा। हल्दी बहुत ही अच्छी है, एंटीबायोटिक में बहुत ज़्यादा गुण मौजूद। अगर आपका बच्चा 9 महीने से ऊपर है तो आप उसको हल्दी वाला दूध भी पिला सकते हैं। अगर बच्चा छोटा है तो आप उसको हल्दी का लेप लगाएं, इससे भी उसको बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा, उसको खांसी और जुकाम में दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों, सर्दी के मौसम में आप अपने नन्हे शिशुओं का ध्यान रखें, क्योंकि उनका बीमार होना बहुत ज़्यादा मुसीबत लायक होता है। बच्चे बहुत ही छोटे होते हैं, उनको थोड़ी सी तकलीफ भी बहुत ज़्यादा तंग करती है, वह अपनी परेशानी आपको बता नहीं सकते, इसलिए आपको उनका अच्छे से ध्यान रखना होगा। अगर आप कुछ और भी पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे वह जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।